बिर तरा बिस्मिल सवाल है क्या नस्ल इंसानी की इब्ता बंदर से है कुरान हदीस से क्या साबित होता है जवाब बशर हज़रत आदम आल असलात वसलाम की तख्लीक मट्टी से की गई है कुरान मजीद में जा बजा इस हकीकत को बयान किया गया है चुनाचे एक जगह इरशाद है वक़्न हम इम मसनू बिलाशुबा वाक़ यह है कि हमने इंसान को खमीर उठे हुए गारे से बनाया जो सूख कर बचने लगता है एक और जगह इरशाद फरमाया इबक़ल और वो वक्त याद करने के काबिल है जब आपके परवरदगार ने फरिश्तों से कहा मैं मट्टी से बशर को पैदा करने वाला हूँ हज़रत आदम आसलात वसलाम को अल्लाह त अपनी कुदरत कामिला से पैदा फरमाया तो फरिश्तों को हुक्म दिया कि उनको सजदा करो तो सब ने सजदा किया सिवाय अबलीस के जब उससे पूछा गया कि तूने सजदा क्यों नहीं किया तो उसने कहा कि मैं इनसे बेहतर हूँ आपने मुझे आग से पैदा किया है और इनको मट्टी से चुनाच कुरान करीम की सूरत स्वाद के अंदर ये वाक़ मौजूद है इदक़ालबल मलाम्बर फ़ैदा तो फ़ुलू साजिदीन फसजतमा इबलीस इस तकबरुदी इसके बाद अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से हजरत आदम आम की पसली से हजरत हब्वा रजी अल्लाह तह को पैदा फ़रमाया और बाद में हज़रत आदम आलम का हज़रत होवा रजी अल्ला तहा से निकाह फ फरमा दिया और इन्हीं दोनों से नस्ल इंसानी की इब्तदा हुई हजरत होवा की पैदाइश के मुतल कुरान मजीद में है वाला कमिन हा जवूजहा वस समिनारिजा जालन उमन आ और इस जानदार जोड़े से इसका जोड़ा पैदा फरमाया और इन दोनों से बहुत से मर्द और और औरतें फैलाईं चुनाचे बुखारी शरीफ़ में आ हज़रत सल्ला वसलम का फरमान है इस तसुबिन नंग फे नलमरता खुलत आ हज़रतल्ला वसम ने फ़रमाया औरतों के साथ नरमी और खैर खाही से पेश आया करो इसलिए कि औरत पसली से पैदा की गई है बहरहाल मजकूर आयतों का खुलासा यह है कि हज़रत आदम आसलाम को अल्लाह ने अपनी कुदरत कामिला से मट्टी से पैदा फ़रमाया और नस्ल इंसानी की तख्लीक और इब्तः हज़रत आदम और आजरत हवा आलम से हुई सवाल में जो बात ज़िक्र की गई यह कुरान और हदीस के कतान ख़िलाफ़ है अल्लाह ताला ने इंसान को बेहतरीन सूरत पर पैदा फरमाया है चुनाच कुरान मजीद में है लक़द ख़लक नासानसन तकवीम हमने इंसान को बहुत खूबसूरत सांचे में ढाला है लिहाजा मजकूर अकैदा क़ुरान हदीस के ख़िलाफ़ है और ये मुलहिदाना अकीदा है यह डारून की थ्योरी है इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं इसलिए अगर कोई माज अल्लाह इस किस्म का अकीदा रखता हो तो उसे फ़ौर अपने अकीदे से तोबा करनी चाहिए और तजदीद ईमान और तजदीद निकाह करना चाहिए अल्लाह शाह से दुआ है कि अल्लाह तमाम मुसलमानों के अकैद को दुरुस्त फरमाए और सही अकीदे पर ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए وما علينا الا البلاغ